असलम जी वेलकम बैक एन अदर वीडियो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे हरियस से होंगे तो आज की वीडियो जल्दी से करते हैं जी शुरू तो आज अभी मैं फ़िलहाल तो अभी तो फ्री था तो मैं सोचा थोड़ी सी वीडियो बनाते हैं कल तो मैं वीडियो नहीं बना सका कल ना थोड़ी तबीयत बसार थी कुछ काम नॉर्मली था तो फिर मैंने नहीं बनाई यानी कि कल सुस्ती पड़ी हुई थी तो मैं आज फ्री था थोड़ा थोड़ा काम कर रहे हैं और थोड़ा थोड़ा साथ में फ्लॉगिंग करेंगे तो अभी मैं आया था फिल्टर सेक्शन के अंदर तो मैं फ़िल्टर वगैरह दिखाऊंगा आज आपको जो स्पेयर पार्ट है यानी कि जो फ़िल्टर चेंजिंग करते हैं जी जैसे कि ये देखें ये फ़िल्टर है थ्री इन वन ये मेड इन ताइवान का का यानी कि ये भी प्योरी काम का है ये देखें प्योर प्योरी काम यानी ओरिजिनल फिल्टर का यानी कि ये हमारे पास स्टॉक है और उसके अलावा ये ये भी इसी का फिल्टर है बोस्ट बोस्ट फ्रिज में Membrane होती है ये ये चेंज करने के लिए केमिकल वगैरह जो पानी साफ करते हैं और क्या ना और कुछ भी नहीं है और ये पड़ी हुई होगी जी प्रिज्मा ये पाकिस्तान में मालूम नहीं होगा फिल्टर्स ये वाले के नहीं लेकिन है ये सऊदी में यही है मेड इन टाइम तो ये बो ये एक पीस कम से कम सत्तर से अस्सी रहा का यानी कि पाकिस्तानी अभी राउंड अबाउट जो चल रहा है ना पाँच पाँच हज़ार रुपये का एक पीस है तकरीबन उसके अलावा ये मेमरीन है हमारे पास दो किस्म की तीन किस्म की सॉरी ये है जी एक्वाटावर टावर वालों के ट किया ये और उसके अलावा अभी ये हमारा नया मॉल आया क्योंकि जो हमारी कंपनी है ना वो अपना फ़िल्टर स्टार्ट कर रही है यानी कि पहले ये इंपोर्ट करते थे बाइट से यानी कि इंपोर्ट करते थे ये ताइवान से वियतनाम से चाइना से तो अब इन्होंने वो उधर सैंपल मंगवा के इधर ही उन्होंने कॉपी बनानी शुरू कर दिया यानी मतलब क्या ना खुद अपने मीट करने शुरू कर दिए लोगों ने तो ये सब उसका हमने माल मंगवा के रखा हुआ है तो हमारा जब सेक्शन बन जाएगा तो वही दिखाऊँगा जहाँ पर हम फिल्टर बनेंगे देखिए ये फो फोसट होती है जिसको फोसट कहते हैं इनके फिल्टर के साथ एक टूटी मिलती है वो है ये तो ये वो है तो उसके अलावा उसके अलावा उसके अलावा ये है जी मुझे इन सब इन सब फिल्टर्स के नाम का मालूम है क्योंकि मुझे इधर काफ़ी टाइम हो गया ना ये हम ये फाइव मीकर है ये भी प्योरी गांप है ऊपर लिखा है प्योरी गरीजनल है यानी कि एक नंबर में है बहुत दिखता है और ये है जी ये पोस्ट कार्बन है ये भी सब प्योरी काम के हमारे पास और आगे चलते हैं जी आगे चलते हैं चलते हैं इसको छोड़ दो इसको क्यों छोड़ दो ये मिनरल मिनरल है ये ये मिनरल है न्यू ये भी प्योरी काम उसके अलावा ये अल्कलाइन पड़ा हुआ है ये आप सोच रहे होंगे पता नहीं ये क्या क्या नाम बता रहा है फिल्टर के ये सब फिल्टर के मरहाल होते हैं यानी कि जो पानी साफ करते हैं ना ये अल्कलाइन है मुझे तो मालूम हो गया वो इधर हर चीज़ कहीं ये नहीं क्या तो ये हमारा दूसरा मसद है और एक मैंने आपको मेमरी दिखाई वो वियतनाम की थी ये ओरिजिनल ताइवान की ये देखो ऊपर लिखा हुआ मेड इन ताइवान ये कम से कम एक बीस सौ और ये सारा स्पेयर पार्ट्स पड़े हुए इधर यानी कि अभी जो फ़िल्टर खुद बनाना है ना खुद मेड करनी है जो फ़िल्टर की ये सब कुछ पड़ा हुआ है यानी कि पाइप शाइप है ये बॉल बॉल वॉल्व हैं ये स्पेयर पार्ट्स हैं स्लो नाइट हैं ये एल्बो वगैरह अभी यानी कि हम खुद मेड करेंगे पहले बाहर से मंगवाते थे अभी होती ये देखें बॉल वल्व वगैरह चेक वॉल्व ये बॉल वाल्व सारे भरे पड़े हैं अभी आहिस्ता आहिस्ता कंटेनर् आ रहे हैं तो ये चार्जर वगैरह हैं अभी आहिस्ता आहिस्ता कंटेनर्स आ रहे हैं तो वो कंटेनर्स आएँगे तो फिर सामान शुरू कर देंगे हम लोग उसके अलावा ये छोटे छोटे स्पेयर पार्ट लगते हैं हाई प्रेशर जिनको जो फ़िल्टर लोग का काम करते हैं ना फिल्टरिंग तो उनको मालूम है ये क्या चीज़ें हैं ये हाई प्रेशर है ये लो प्रेशर है ऐसे ऐसे सब कुछ और ये जी ये पानी चेक करने की मशीन होती है टी इसको बोलते हैं तो यानी कि पानी में कितना नमकीन है कितना सॉल्ट है क्या मसला है ये सिर्फ़ चेक करने के लिए होता है यानी कि अगर फ़िल्टर यूज़ करो ना आप लोग कभी भी तो जब आप फिल्टर नया भी लगाओ तो जब पानी चेक करोगे ना तो वो आपको एक टी रीडिंग बता देगा जैसे कि बिजली की रीडिंग होती है कि उसमें आप डालोगे आपको मालूम पड़ जाएगा भाई जी दस है वन है तो हम लोग जो इधर चलते हैं ना वो मुदीर को मालूम है सही मुझे नहीं मालूम क्योंकि मैं कभी यूज़ नहीं किया वही यूज़ करता है उसको मालूम है सब कुछ तो मैं भी फिलहाल पूछ लूँगा क्योंकि मेरे पास घर पर पड़ा हुआ है तो अब पाकिस्तान में जब जाएंगे जाके अपना चेक करेंगे तो क्या टी डी एस है पानी का हाँ क्योंकि उधर तो बड़े बड़े फ़िल्टर लगे हुए हैं लेकिन कभी किसी ने टी डी एस चेक किया है मालूम ही नहीं तो अभी चलते हैं दूसरे सेक्शन में लो जी अभी मैं आ गया दूसरे सेक्शन में ये देखें परसों के हमने दो कंटेनर उतारे हुए मैंने बोला था आपको दिखाऊँगा ये देखें ये सारे फिल्टर लगे हुए हैं एंड तक है एंड तक एंड तक ओह हो ये भी सब हम लोगों ने सेटिंग करनी है इनकी जब फ्री होंगे तो ये दरवाजे तक है फुल दरवाजे तक ऑहिर तो अभी इनकी सेटिंग करनी है दो घंटे न रहेंगे तो ये जो खुद मेड फिल्टर करने हैं ना ये देखें ये मेमरी तीसरी मेमरी है ये देखें मैंने बोला न, था ना हमारे पास तीन चार आइटम है ये जी ये है वियतनाम के इसके ऊपर कहाँ पर कहां पे लिखा हुआ है ये कोरिहोम की कंपनी है कोई उसकी है वियतनाम की तो उसके अलावा ये अभी छोटे छोटे फिल्टर आए हैं ये है जी प्रो प्रोअल्कलाइन ये देखें लिखा हुआ प्रो प्रोअ्कलाइन तो उसके अलावा ये मिनरल है इसके ऊपर मिनरल लिखा हुआ है देखें मिनरल का है। उसके अलावा ये पोस्ट कार्बोन है वितम का जी जी जी, जी ए सी थी थर्टी थ्री जी ए सी थर्टी थ्री और उसके अलावा ये बड़े फिल्टर हैं पी पी जम्बो सी टी जम्बो यू डी एफ और दूसरे सेगमेंट में वो सारे छोटे छोड़ छोटे फ़िल्टर पड़े हुए हैं पी पी सी टी या यू डी एफ जो फ़िल्टर बेचते हैं उनको मालूम है कि पी पी सी टी किसको बोलते हैं हमारे पास तीन कंपनी है एक वेतनम के एक प्योरी काम के हैं और एक एक्वाटावर के हैं इसी तरह जम्बो में बिग फिल्टर्स में तीन तीन किस्म के हैं यानी कि पी पी सी टी या यू डी एफ एक वेतनम के एक प्योरी काम के हैं और एक एक्वाटावर के और ये अभी मैं आ जाएँ छोटे हीटर के साथ, साथ। हीटर के साथ ये क्लेज है क्लेजी इसको क्लेच बोलते हैं यानी कि घरों में यूज़ होते हैं हाथ में धोने के लिए सर्दियों में ठंडा पानी होना तो इसको फिटिंग वगैरह करवा के तो जब आप पानी की टूटी खोलेंगे तो गर्म पानी आएगा उसी टाइम यानी कि लाइफ वार्म करेगा लाइफ गर्म करेंगे ये उसका बड़ा साइज है सी ई एक्स नाइन वो सी ई एक्स सिक्स था ये सी ई एक्स नाइन है और अभी लगा हुआ था मैं अरे तो लगे ही रहेंगे हमारा गाँव है सुबह से लेकर शाम तक लगे रहो भाई मुन्ना भाई तभी मैं उस तरफ जाता हूँ वो वाले फिल्टर दिखाता हूँ आपको तो लो जी मैं आ चुका हूँ ऑलरेडी फिल्टर सेक्शन में आपको मैं दिखाता हूँ ये भेद का सी है सी के ऊपर कुछ लिखा ही नहीं हुआ यार ये समझ ले घटिया दो नंबर है घटिया दो नंबर में नहीं है कि लो क्वालिटी के होते हैं ये तो इसके ऊपर स्टिकर्स नहीं लगे होते जो तो प्योरी काम करें इम्पोर्टेड उसके ऊपर स्टिकर्स लगे होते हैं मैं कॉटन फिल के दिखाता हूँ आपको ये ये भी ये यूडीएफ है यूडीएफ के ऊपर लगा हुआ लेकिन स्टिकर है रही होम ये कंपनी अपने नाम का बनवाती है उधर से बाहर से उधर से बनवा के फिर ऑर्डर कर देती है फिर वो उनके नाम के स्टैंप लगा के तो बकायदा भेजते हैं स्टिकर बाहर था कि स्टिकर जो है ना जामिल का ये वियतनाम के वियतनाम के हाँ ये मेड इन वियतनाम ये वियतनाम के हैं और ये ओरिजिनल आ गया जी ताइवान के मेड इन ताइवान ताइवान के मैं दिखाता हूँ आपको ताइवान की पैकिंग ही क्या बात है डबल पैकिंग होती है यानी कि ये या देखें एक पी पी फिल्टर है यानी कि फोम वाला तो इसकी डबल पैकिंग है ऊपर भी पैकिंग है नीचे भी पैकिंग है इसकी तो ये पी पी औरिजिनल है यानी कि सही हैवी है महंगे हैं महंगे हैं बहुत ज़्यादा ये ये सी टी ओ ये देखें सी टी ओ की पैकिंग सी टी ओ यूडीएफ है ये इसकी भी अच्छी पैकिंग है सी को का कार्टून कोई नहीं खुला होने तो मैं वो भी दिखाऊँ सी टी कोई नहीं खुला हुआ ये पड़ा हुआ है ये देखें मिल गया सी खुला हुआ मेरे हाथ से जा रहा था ये देखें सी ये बहुत अच्छी चीज़ है मेरे शहर जो आते हैं उसके अलावा ये है जी एक्वा टावर एक्वा टावर आ गया किधर लिखा हुआ है ट्रिपल फिल्टर ये देखते हैं ट्रिपल ट्रिपल फिल्टर है ये मेड इन ताइवान है ताइवान का ये अभी मेड इन ताइवान है एक वियतनाम का और बाकी ताइवान के सारे मैं इसको आपको आपके नंबर क्या है ये जी इसके इस पैकिंग के अंदर आता है ये तीन पीस इनके एक पी पी एक सी टी और एक यूडीएफ ठीक है ये तीनों एक एक पीस होता है और वो तो खुले हुए थे ना ये एक ही पैकिंग के अंदर आते हैं बस यही है सब मिक्स होते हैं यानी ये सही फिर और अभी आ गया हूं जी मैं पी पी प्योरी काम की तरफ ये देखा बड़ा बड़ा फिल्टर ओ वाह ये लगाओ ना घर में क्या ये यू डी एफ यू डी कार्टून के अंदर पैक होते हैं यानी मैं खुलूँगा क्योंकि एक दफ़ा खुल जाए इसका स्टिकर खराब हो जाता है और ये स्मार्ट हीटर है ये देखें ये चाइना का है मेड इन चाइना वो जर्मनी का था जो मैंने दिखाया ना पहले पहले वाला हीटर वो जर्मनी का था मेड इन जर्मनी वो जर्मनी से शिपिंग आई थी हमारी और अभी चलते हैं नीचे फिर थोड़ा सा जो काम है वो करेंगे काम करने के बाद देखेंगे क्या करना है क्या नहीं तो जी अभी आ गया नाश्ता नाश्ता करेंगे फ्लाफिल वाला ये देखें फ्लाफिल के सैंडविच होते हैं इस तरह के तो बने हुए ये देखें इसके अंदर बैंगन फ्लाफिल दाल का पकौड़े बने होते हैं कटलेस डालते हैं चिप्स वगैरह और ये सलाद होता है थोड़ा सा और ये नाश्ता जी सुबह दो दो सैंडविच खाएंगे और काम पे लग जाएंगे हाँ तो जी अभी ये मैं कर रहा हूँ इनको पैकिंग करेंगे एक सौ चालीस पीस ले गया था गाड़ी के अंदर तो गाड़ी के अंदर लेके आया था आदमी तो इसको अभी मैं पैकिंग करूँगा पैकिंग करने के बाद इसको देखेंगे क्या करना है और क्या नहीं करना तो इधर मैं पैकिंग कर करके इधर रख रहा हूँ ये देखें तो अभी मैं ये रख रहा हूँ इधर इनको रेडी करेंगे फिर बाद में देखेंगे दूसरा काम क्या करने वाला है जी पैकिंग सारी मैंने डन कर दिया ये देखें सारे पैकिंग करके लगा दी अभी ये इनका ऑर्डर बहुत ज़्यादा आ रहा है मुमकिन ये सुबह रियाज जाएंगे या दमाम जाएंगे ये भाई आप सोच रहे होंगे कि ये क्या चीज़ है ये मोटर का कवर है मोटर इसके अंदर लगा के ना तो ऊपर से एक ढक्कन लगा हुआ है ढक्कन बंद कर देते हैं यानी कि बारिश वगैरह से सेफ करने के लिए पाकिस्तान में तो लोहे के बनवाते हैं ना लोग इधर प्लास्टिक के बनते हैं हमारी कंपनी में तो अभी टाइम ज़्यादा हो गया तो अभी थोड़ा बहुत कुछ खाएँगे पियेंगे थोड़ा सा काम रह गया पौधों को पानी डालेंगे बाहर हमारे पौधे देखें पौधों को पानी डाल के सीधा जाएंगे घर पर खाना लेंगे और कुछ भी नहीं अभी दिन है थोड़ा थोड़ा ये देखें हमारे फ्लावर्स वगैरह ये एरिया सब सुबह क्लीन क्लीन कर दिया अभी बस खाना लेना और घर पे जाएंगे लो जी अभी बकाले से मंगवाई है नमकीन और ये साथ में ड्रिंक मंगवाया स्पार्क ये बड़ी मज़दर होती है जैसे पाकिस्तान में स्ट्रिंग है ना वैसे ही है मैं सोचा थोड़ा नाश्ता करते हैं हाँ ये जी हमारे बकाले सेक्शन है और ये मैं जिधर खाना ले लेता हूँ यानी कि ये घर से काफ़ी दूर है तो अभी मैं इधर से खाना लूँगा तो खाना लेके फिर जाएंगे घर पे मैं अभी जा रहा हूँ बंगाली मार्केट में ये जिधर लाइटें जल रही है ना यह बंगाली का खाने की दुकान यानी बंगाली बनाता है इधर खाना अच्छा खाना बनाता है इधर एक पाकिस्तानी भी है ये वाला महब्स फूल वाला लेकिन उसका खाना बिल्कुल अच्छा नहीं होता हाँ तो मैं खाना शाना बना खा, लेंगे खाएँगे और जाके सो जाएंगे अभी चलते हैं अंदर जैसी भाई एक दाल आलू मिक्स कर दाना पाँच हजार का बड़ा पार्सल है भाई पैसे तो काटो लो जी खाना ले लिया रोटियाँ ले लिया दो रेल की और एक पार्सल ले लिया बड़ा सा इतना सा पार्सल मिलता है जी इधर सात रैल में और रोटी लिया दो रैल की और जाएंगे दूसरे बकाले पे उधर उधर से जा कर लेंगे एक दही एक दही लेंगे फिर उसके बाद जाएंगे घर पे शावर नहा धो के खाना खाएंगे और फिर मूवी देखेंगे और घर पर बात करेंगे और बास हो जाएंगे फिर से कल से इन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना हया था कि हाफिज़